नए लुक और 3 रंगों में आई बजाज की ये धांसू बाइक, नहीं बदली कीमत। आए गजब के फीचर्स। दोपहिया निर्माता कंपनी बजाज ऑटो ने अपनी प्रीमियम बाइक डोमिनो 400 का नया अपग्रेडेड मॉडल लॉन्च कर दिया है। 2018 डोमिनो 400 को कंपनी ने 3 नए रंगों में उतारा है। ये बाइक अब मैट ब्लैक, कैनियन रेड और ग्लेशियर ब्लू कलर में उपलब्ध होगी। सबसे खास बात कि बजाज ने बाइक की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया है। शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 1.42 लाख रुपये और टॉप वेरिएंट की कीमत 1.56 लाख रुपये है। बजाज ने नए डोमिनो मॉडल में गोल्ड डस्ट अलॉय व्हील जोड़े हैं। इसमें केवल कॉस्मेटिक अपडेट्स किए गए हैं। तकनीकी फ्रंट पर बाइक में बदलाव नहीं किया गया है। दिसंबर 2016 में बजाज डोमिनो को पहली बार भारत में लॉन्च किया गया था। एक साल में इस बाइक ने बाजार में अपनी अच्छी खासी पकड़ बना ली है। बजाज ऑटो लिमिटेड के प्रेसिडेंट एरिक वास ने कहा कि डोमिनो 400 की पहली वर्षगांठ को स्पेशल बनाने के लिए डोमिनो के नए मॉडल को लॉन्च किया गया है। बता दें कि बजाज डोमिनो बाइक में कंपनी ने 373.23 सेंटीमीटर का 4 वाल्व DTS इंजन दिया हुआ है। यह इंजन 35 PS का पावर और इतना ही न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। इंजन 6 स्पीड गियरबॉक्स से लैस है। कंपनी का दावा है कि यह बाइक 0 सेकंड 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड महज 8.23 सेकंड्स में ही पकड़ लेती है। इसकी टॉप स्पीड 148 किलोमीटर प्रति घंटा है। प्रीमियम और स्पॉटी लुक्स वाली यह बाइक ड्यूल ABS यानी एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम से लैस है। दोनों पहियों में डिस्क ब्रेक्स हैं और यह FI यानी फ्यूल इंजेक्शन तकनीक से युक्त है। इसमें स्लिपर क्लच भी दिया गया है। भारतीय बाजार में KTM 390 ड्यूक से इसकी सीधी टक्कर होती है। KTM 390 ड्यूक में 373.2 घन सेंटीमीटर सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक इंजन दिया गया है जो कि 6 स्पीड गियरबॉक्स से लैस है। यह इंजन 43.5 PS का पावर और 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इसकी नई दिल्ली में एक्स शोरूम कीमत 2.35 लाख रुपए है।